हेलो फ्रेंड्स, आई एम ऋषिका जैन। सो आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ द पर्स। ये फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया है। सो मैं इसकी अनबॉक्सिंग चालू करती हूँ। ये हमारा खुल गया है, ये निकल चुका है हमारे पास। तो इसको साइड में रख देते हैं। और ये हमारा पर्स है, बहुत अच्छा पर्स है। तो इसको भी हम ओपन करते हैं। ये हमारा पर्स बहुत अच्छा है, बड़ा सा। ये रहा पर्स, बहुत अच्छा पर्स है, बढ़िया पिंक कलर का है। इसमें बहुत सारी चेन है। सो फ्रेंड्स, बहुत अच्छा पर्स है, आप देख सकते हो। और कंपनी भी अच्छी लग रही। सो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक का बटन तो दबा ही दीजिएगा। और अपने फ्रेंड्स को भेज भी दिए, शेयर भी कर दीजिएगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।